सोचिए, आप अपनी कार में पीछे की सीट पर आराम से बैठे हैं और अचानक टिंग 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 वो सीट बेल्ट वाली परेशान करने वाली आवाज शुरू हो जाती है। हाँ, हम समझते हैं, भारत में अभी भी ज्यादातर लोगों को पीछे की सीट पर बेल्ट लगाने की आदत नहीं है, लेकिन आजकल की कारों में अगर बेल्ट ना लगाओ तो वो आवाज दिमाग का दही कर देती है। इसी समस्या का एक आसान और स्मार्ट हल है, ये छोटी सी चीज जो आप सीट बेल्ट के बकल में लगा दो और वो आवाज एकदम बंद। देखिए, हम ये बिल्कुल नहीं कह रहे कि सीट बेल्ट मत लगाइए, सेफ्टी सबसे पहले है और बेल्ट लगाना बहुत जरूरी भी है, लेकिन जब कभी जरूरत हो या किसी को आदत ना हो तो ये एक आसान उपाय है उस परेशान करने वाली आवाज से छुटकारा पाने का। तो अगर आप भी उस टिंग टिंग से परेशान हैं तो इस ट्रिक को जरूर आजमाइए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और ऐसे ही कमाल के ट्रिक्स के लिए फॉलो करना ना भूलिए। ऑन ऑर्डर करने का लिंक बायो में है।